किसान भाइयों, आज फिर हम ट्रच के खेत में दवाई कर रहे हैं कीटनाशक की। और सारी दवाई इफ्को की है। और देखिए कितने शानदार तरीके से और काफ़ी अच्छा खड़ा हुआ है हमारा प्लॉट। दवा भी मुझे ही करनी पड़ रही है और पाइप भी मुझे ही पकड़ना पड़ रहा है और मोबाइल भी। तीनों काम वीडियो जैसी बनेगी, देख लेना। ट्रंच के बारे में पूरी बात बताएंगे। 4 फुट पे बो रखा, सिंगल लाइन से बो रखा, ऊपर का। और दवाई कर रहे हैं टैंक के द्वारा। दवा तो ज़्यादा हो रही खर्च, लेकिन थोड़ा सा और सरसों खड़ी बहुत जोर होगी इसमें। और आगे हमारे खेत में छोल चल रही है। कीटनाशक लगाई है मुनासी, क्लोरो और ह्यूमिक एसिड, तीनों का स्प्रे कर रहे हैं। चल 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 चल। हमारा ठेकेदार है। गन्ना इस पर पूरा झुलाने भी सीजन ख़त्म होना है। यहाँ हमने ख़राब कर लिया है खेत अपना, ब्लीच बनाएगा। जानकारी अगर जो अच्छी लगी तो वीडियो को शेयर करना और सब्सक्राइब करना हमारे चैनल को, और बेल आइकन ज़रूर दबाना ताकि आने वाली वीडियो आपको मिल सके। किसान भाइयों थक रहे हैं, बोल जा रहा, और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। पूरी जानकारी देंगे ट्रंच के बारे में। साड़ियों का बोएंगे। ये खेत और ये बोया था 3 बीघा खेत। ठीक है किसान भाइयों।